हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। भाई, हमारे गांव एक ऐसा गांव है जहां सब नेचुरली ग्लो करवाते हैं। खाने के लिए गेहूं, चावल और सरसों भी इत्यादि। तो हम आप सबको ये सब दिखाना चाहते हैं। ये है गेहूं का गेहूं। ये है सरसों का खेत, जो कि पूरा नेचुरली और देखने में भी बहुत ब्यूटीफुल लगता है। आप सभी को मेरे चैनल पे